Hi friends, my name is Aslam. Today I'm going to start a new video for technical related. Before that, please subscribe my channel for more updates. तो आज हम बात करने जा रहे हैं कि कभी कभी मोबाइल यूज़ करते समय स्पीकर का पॉपअप के साथ एक बीप का साउंड आ जाता है। चलिए इस इश्यू को रिजॉल्व कैसे करें। इसके लिए आपको मेन्यू में आना होगा। मेन्यू में आने के बाद सेटिंग्स में आना होगा। सेटिंग्स में आने के बाद ऐप्स को ढूंढना होगा। ऐप्स के ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद राइट हैंड साइड में 3 डॉट शो करेंगे। डॉट के ऊपर क्लिक करना होगा। शो सिस्टम में आना होगा। शो सिस्टम के आने के बाद सिम टूल किट करके ढूंढना होगा। चलिए ढूंढते हैं। ये रहा। इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद स्टोरेज में जाना होगा। स्टोरेज में जाके इसका क्लियर डेटा जो है उसको क्लियर कर देना होगा। उसके बाद ओके पूछेगा डेटाबेस एक्सेट्रा करके ओके करना होगा। ओके करने के बाद एक स्टेप बैक आना होगा। बैक आने के बाद ऊपर आपको पॉपअप शो करेगा फोर स्टॉप करके। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद फोर स्टॉप को ओके करना होगा। ये मिसबिहेव करेगा करके बताएगा, ये कुछ नहीं करेगा, आपको ओके कर। फोर्स स्टॉप करने के बाद फ़ोन को फोर्स रिबूट करना होगा। फोर्स रिबूट करने के लिए पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखना होगा। लॉन्ग प्रेस करके रखने से फ़ोन रिस्टार्ट होगा। Hello, Moto. Thank you for watching this video. Don't forget to subscribe my channel.